آداب عرض ہے ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں روبی اردو نیوز۔ سب سے پہلے نظر ڈالیں گے سرخیوں پر۔ رکن پارلیمان حیدرآباد بیرسٹر اسد الدین اویسی کے ہاتھوں بلدی ڈویژن مہدی پٹم میں 21,73,00,000 روپے لاگتی ترقیاتی کاموں کا افتتاح۔ فسلانسر میں پولیس آؤٹ پوسٹ کا کیا گیا افتتاح۔ ریاستی وزیر کے ٹی راما راؤ کی نئی دہلی میں مرکزی وزیر ٹیکسٹائل سمرتی ایرانی سے ملاقات، مختلف امور پر کی گئی نمائندگی۔ تلنگانہ حکومت صحافیوں سے کیے گئے اپنے وعدے کو پورا کرے، ٹی یو ڈبلیو جے نے حکومت سے کیا مطالبہ۔ آن لائن موبائل بینکنگ کے ذریعے موبائل شاپ اونرز کو دھوکہ دینے والی 3 رکنی ٹولی گرفتار، ایس او ٹی ملکاجگیری زون اور ناچارم پولیس نے کی مشترکہ کارروائی۔ ذہن منتشر کرتے ہوئے جیولری شاپ سے طلائی زیور اڑا لینے والی خاتون گرفتار، 40 گرام سے زائد طلائی زیورات کیا گیا برآمد۔ دیکھتے ہیں خبروں کی تفصیل۔ صدر کل ہند مجلس احد المسلمین رکن پارلیمان حیدرآباد بیرسٹر اسد الدین اویسی نے حلقہ اسمبلی نامپلی کے بلدی ڈویژن مہدی پٹنم میں 21,73,00,000 روپے لاگتی ترقیاتی کاموں کا افتتاح انجام دیا۔ اس موقع پر رکن پارلیمان اسد الدین اویسی کے ہمراہ مجلسی رکن اسمبلی نامپلی جعفر حسین معراج، مجلسی ڈویژن کارپوریٹر محمد ماجد حسین کے علاوہ سرگرم مجلسی کارکنان، صدور و معتمدین، ابتدائی مجلس کی کثیر تعداد بھی موجود تھی۔ ترقیاتی کاموں میں سی سی روڈ کی تعمیر و مرمت، این پی 3 پائپ لائن کی تنصیب، بی ٹی روڈ کی تعمیر، سیوریج لائن کی تعمیر، پینے کے پانی کی پائپ لائن کی تنصیب، پائپ لائن پر بوسٹرز کی تنصیب، ڈرینیج لائن کی تعمیر و مرمت، سٹریٹ لائٹس اور الیکٹرک پولز کی تنصیب، ہائی ماس لائٹس کی فٹنگ کے علاوہ دیگر ترقیاتی کام شامل ہیں۔ انہیں پارلیمان اسد الدین اویسی کا کئی مقامات پر والہانہ خیر مقدم کیا گیا اور انہیں تہنیت بھی پیش کی گئی۔ ریاستی وزیر آئی ٹی کے ٹی راما راؤ نے نئی دہلی میں مرکزی وزیر برائے ٹیکسٹائل سمرتی ایرانی سے ملاقات کی اور ریاست میں 10 نئے ٹیکسٹائل کلسٹرز قائم کرنے اور تلنگانہ کے ہینڈلوم بنکروں کی فلاح کے لیے مرکزی حکومت سے امداد جاری کرنے کے سلسلے میں بھی نمائندگی کی، جس پر مرکزی وزیر سمرتی ایرانی نے تحقن دیا کہ عن قریب صنعت کاروں اور بنکروں سے متعلق جو نمائندگی کی گئی ہے اس پر مرکز اقدامات کرے گی۔ وزیر آئی ٹی کے ٹی راما راؤ نے اپنے دورے دہلی کے موقع پر منگل کے روز مرکزی وزیر سمرتی ایرانی سے ملاقات کی اور ریاستی حکومت کی جانب سے ہینڈلوم صنعت کو فروغ دیے جانے والے اقدامات سے انہیں واقف کرواتے ہوئے اس بات کی نمائندگی کی کہ ریاست میں 10 نئے ٹیکسٹائل کلسٹر قائم کرنے کی منظوری دی جائے اور تلنگانہ کے ہینڈلوم بنکروں کی فلاح کے لیے مرکزی حکومت سے امداد جاری کی جائے تاکہ بنکروں کی فلاح کے لیے مزید اقدامات کیے جا سکیں۔ بعد ازاں وزیر آئی ٹی کے ٹی راما راؤ نے بتایا کہ مرکزی وزیر نے انہیں اس بات کا تیقن دیا کہ ان قریب صنعت کاروں اور بنکروں سے متعلق جو نمائندگی کی گئی ہے اس پر مرکز اقدامات کرے گی۔ చేనేత మిత్ర లాంటి కార్యక్రమాలు చేస్తున్నప్పటికీ కేంద్ర ప్రభుత్వ సహాయంతో కొన్ని కొత్త హ్యాండ్లూమ్ క్లస్టర్స్ కూడా ఏర్పాటు చేసే ప్రయత్నం కూడా చేస్తూ ఉన్నాం. అందులో భాగంగా కొత్తగా ఇప్పటికే వారు ఇచ్చిన క్లస్టర్లకు అదనంగా మరొక 10 క్లస్టర్లను తెలంగాణ రాష్ట్రానికి మంజూరు చేయాల్సిందిగా, అందులో వెనుకబడ్డ ప్రాంతాలుగా ఉన్న ఖమ్మం జిల్లాలోని మధిర కానీ, మహబూబ్నగర్ జిల్లాలోని అమరచింత కానీ, ఆయా ప్రాంతాల్లో ఉండే చేనేత కళాకారులను ఆదుకునే విధంగా ఈ చర్య మరి ఉపకరిస్తుందని చెప్పి కూడా వారికి విజ్ఞప్తి చేయడం జరిగింది. వారు వెంటనే వారి జాయింట్ సెక్రటరీ గారికి ఫోన్ చేసి ఈ విషయాన్ని
टीआरएस रुकन खानों साज काउंसिल पी राजेश्वर रेड्डी ने कांग्रेस कायदीन की जानिब से तेलंगाना हुकूमत और वज़ीर-ए-आला के चंद्रशेखर राव पर लगाए गए इल्जामात को बेबुनियाद करार दिया और बताया कि कांग्रेस रियासत की तरक्की के लिए हुकूमत की जानिब से किए गए इकदामात में रुकावटें खड़ी कर रही है क्योंकि कांग्रेस आवाम और रियासत की तरक्की की मुखालिफ है। टीआरएस रुकन खान साज कौंसल पी राजेश्वर रेड्डी ने कांग्रेस कायदीन की जानिब से तेलंगाना हुकूमत और वज़ीरे आला के चंद्रशेखर राव पर लगाए गए इल्जामात को बेबुनियाद करार दिया। उन्होंने कांग्रेस कायदीन पर इल्ज़ाम आयद किया कि वो रियासत की तरक्की के लिए हुकूमत की जानिब से किए गए इकदाम में रुकावटें खड़ी कर रहे हैं क्योंकि कांग्रेस आवाम की और रियासत की तरक्की की मुखालिफ है। उन्होंने कांग्रेस कायदीन की जानिब से कल्याणी लक्ष्मी और शादी मुबारक स्कीम में बेकायदियों के इल्ज़ाम को मुस्तरद करते हुए कहा कि टीआरएस हुकूमत कल्याणी लक्ष्मी आसरा वज़ायफ डबल बेडरूम और किसानों की माली मदद के लिए जो इकदाम कर रही है इससे बोगलाहट का शिकार होकर हुकूमत पर बेबुनियाद इल्ज़ाम आयद किए जा रहे हैं। तेलंगाना यूनियन ऑफ वर्किंग जर्नलिस्ट TUWJ के जनरल सेक्रेटरी विराट अली ने रियासती हुकूमत से मुतालबा किया है कि साल 2014 के इलेक्शन से कबल इंतखाबी मंशूर में रियासत के सहाफियों से किए गए वादों को पूरा किया जाए। बशीरबाग में वाक़े प्रेस क्लब में मीडिया कॉन्फ्रेंस से मुखातिब करते हुए TUWJ के जिम्मेदारान एम श्रीनिवास विराहत अली और दीगर ने TRS हुकूमत से मुतालबा किया कि सहाफियों के लिए डबल बेडरूम एक्सीडेंट इंश्योरेंस हेल्थ कार्ड की इजराई को फौरी तौर पर यकीनी बनाया जाए और बताया कि TUWJ की एग्जीक्यूटिव मीटिंग में कई उमूर पर गौर कौस किया गया और TRS हुकूमत से देरीना मुतालबात को पूरा करने पर भी जोर दिया गया है। यूनियन ऑफ वर्किंग जर्नलिस्ट का एग्जीक्यूटिव कमेटी मीटिंग जुलाई 15 को किया गया है। वो मीटिंग में थोड़े इम्पोर्टेंट डिसीजन लिए गए। वो डिसीजंस क्या बोले तो स्पेशली जर्नलिस्ट के वेलफेयर पर यहाँ की स्टेट गवर्नमेंट और सेंट्रल गवर्नमेंट बहुत केयरलेस कर रही। उन लोगों के आँख खुलाने के लिए आज हम ये प्रेस मीट आज कंडक्ट किए। इसमें हमारे डिमांड्स ये है जो जर्नलिस्टों को 2014 इलेक्शन में स्टेट गवर्नमेंट जब TRS पार्टी के तरफ से अब जो CM है और TRS पार्टी के प्रेसिडेंट है KCR जी जर्नलिस्टों को मैनिफेस्टो में प्रॉमिस किए थे हर जर्नलिस्ट को अक्रेडिटेशन कार्ड हर जर्नलिस्टों को हेल्थ कार्ड और हर जर्नलिस्ट को हाउस साइड्स और डबल बेडरूम हम बनाकर देंगे बोलकर डबल बेडरूम का घर के बारे में भी वो स्पेशली एक पॉइंट भी लिखे हैं वो मैनिफेस्टो में। 4 साल गुजर गए अभी थोड़े दिन में इलेक्शन भी आने वाला है लेकिन अभी तक जो मैनिफेस्टो में जो उन्होंने वादा किए थे एक प्रॉमिस भी इम्प्लीमेंटेशन सही नहीं हो रहा स्टेट में। स्पेशली हेल्थ कार्ड्स आज ये स्टेट में 18,000 अक्रेडिटेशन कार्ड दिए लेकिन हेल्थ कार्ड सिर्फ 9,000 जर्नलिस्टों को ही पहुँचे। वो 9,000 जर्नलिस्टों को पहुंचे तो हेल्थ कार्ड भी आज वो स्कीम ही से क्लोज होने का मौका दिख रहा अपने को क्योंकि 3 महीने से हम ऑब्जर्व कर रहे हैं हेल्थ कार्ड सिर्फ निम्स हॉस्पिटल के सिवा कोई भी कॉरपोरेट हॉस्पिटल में कार्ड नहीं चल रहा। उसको कॉरपोरेट या मैनेज हॉस्पिटल्स के मैनेजमेंट रिजेक्ट कर रहे। वजह यह है कि जो ये स्कीम के वजह से स्कीम के जो CM ये तेलंगाना स्टेट की गवर्नमेंट ये स्कीम को जो प्राइवेट हॉस्पिटल्स को जो बजट देना है उस स्कीम्स के बारे में वो बजट नहीं दे रही सम करोड़ रुपीस ड्यू है कहते कॉरपोरेट हॉस्पिटल्स को देने का। इसलिए वो कॉरपोरेट हॉस्पिटल्स का मैनेजमेंट एक हफ्ता पहले वारंगल में मीट होकर वो हाथ उठा दिए कि हम ट्रीटमेंट नहीं करेंगे जब तक हमारी गवर्नमेंट ड्यूज देगी। अलवर से मेरे मलकपेट में वाक़े मुमताज कॉलेज में मंगल को GHMC की जानिब से जॉब मेले का इनेकाद अमन में लाया गया। सैकड़ों उम्मीदवारों ने इस जॉब मेले में शिरकत की। मजलिसी रुकन असेंबली हलके मलकपेट अहमद बलाला ने मस्कुरा जॉब मेले का इफ्तिताह किया और मुखातिब करते हुए उम्मीदवारों से कहा कि वो तकर्रुरनामा हासिल होते ही मुलाजिमत शुरू कर दें और तनख्वाह अगर आज कम हो तो मुस्तकबिल में इजाफे के मौके दस्तियाब होंगे।
اس طرح کے جاب میلوں سے بیروزگاری کا خاتمہ ممکن ہوگا۔ اس میلے میں مختلف 32 کمپنیوں نے شرکت کی، جن میں ایس ایس سی، انٹر ڈگری اور فنی شعبے ماہر امیدواروں کا سلیکشن کیا گیا۔ انہیں عن قریب تقرر نامے حوالے کیے جائیں گے۔ مجلس ڈویژن کارپوریٹرز اور سرگرم مجلس کارکنان بھی اس موقع پر موجود تھے۔ وہاں پر اپوائنٹمنٹ تو بہت زیادہ ہو رہے ہیں، لیکن اس کے بعد جو لوگ قائم رہ رہے ہیں وہ بہت کم ہیں۔ جیسے کہ گزشتہ میں ایک جگہ قریب 2500 لوگوں کو ملازمت یعنی جاب دی گئی ہیں، لیکن اس میں سے 2000 جاب چھوڑ دیے، 500 لوگ ہی جاب کے اوپر ٹکے ہوئے ہیں۔ تو میں یہ کہوں گا کہ یہ ایک اپرچونیٹی ہے، آپ ایک اپرچونیٹی سمجھ کے کریے، اور یہ مت سوچیے کہ اس میں محنت زیادہ ہے یا اس میں تنخواہ کم ہے۔ آپ ایک بار کام کو کام سمجھ کے کیجیے، یہ ایک سٹارٹ ہے، سٹارٹ کے بعد آپ آگے بڑھنے کے آپ کو بہت سارے مواقع ملیں گے۔ تو آج یہاں پر قریب 35 کمپنیز پارٹیسپیٹ کر رہی ہیں، جس کے اندر 2300 ویکنسیز ہیں۔ 10,000 روپے کی بھی نوکری ہے، 50,000 روپے کی بھی نوکری ہے وہاں۔ تو آپ یہ مت سوچیے کام کوئی چھوٹا نہیں ہوتا، آپ کام کے اوپر لگیے، کام حاصل کیجیے، نوکری حاصل کیجیے، اس کے بعد دیر از نو لمٹ۔ آپ اسٹارٹنگ مجھے اتنا ہونا بول کر مت سوچیے، کام اسٹارٹ کیجیے۔ اور یہاں پر جتنے بھی کمپنیز ہیں میں ان سے بھی گزارش کروں گا کہ زیادہ سے زیادہ اپرچونیٹی دے کر زیادہ سے زیادہ یوتھ کو آپ لوگ اپوائنٹمنٹ کیجیے اور ان کے سروسز لیجیے، اور سیکیورٹی کے حساب سے، اور ایسا ان سے کام لیجیے کہ وہ ایک بار آپ کی کمپنی جوائن کرے بعد وہ ہمیشہ آپ کی کمپنی میں کام کرنے کی کوشش کریں۔ میں یہی کہوں گا اور آپ تمام کو بھی یہی کہوں گا کہ آپ لوگ جستجو کر کر۔ محکمہ پولیس کی جانب سے مختلف پولیس اسٹیشنز حدود میں انتظامیہ کو بہتر بنانے کی غرض سے پولیس آؤٹ پوسٹ کا قیام بھی عمل میں لایا جا رہا ہے۔ اس سلسلے کے تحت فصل آنسر احمد نگر میں ہمایوں نگر اور بنجارہ ہلز پولیس کی جانب سے مشترکہ طور پر ایک پولیس آؤٹ پوسٹ کا قیام عمل میں لایا گیا۔ مذکرہ آؤٹ پوسٹ کا افتتاح کلین میں اتحاد المسلمین کے رکن پارلیمان و صدر بیرسٹر اسد الدین اویسی نے کیا۔ ایسے موقع پر مجلس رکن اسمبلی جعفر حسین معراج کے علاوہ مجلسی ڈویژن کارپوریٹر، پولیس عہدیداران، صدور و معتمدین اور ابتدائی مجلس کے کارکنان کی کثیر تعداد بھی موجود تھی۔ اسپیشل آپریشنز ٹیم ملکج گری زون اور ناچارم پولیس نے مشترکہ طور پر کارروائی کرتے ہوئے آن لائن موبائل بینکنگ کے ذریعے موبائل شاپ اونرز کو دھوکہ دینے والے 3 ملزمین کو گرفتار کر لیا۔ کمشنر پولیس رچا کنڈا مہیش بھاگوت کے مطابق گرفتار شدگان میں 23 سالہ شہنشاہ شریف ساکن سنتوش نگر، 23 سالہ محمد عرفان ساکن کمارواڑی کالونی سنتوش نگر اور 32 سالہ محمد مناج ساکن گلشن اقبال کالونی چندران گٹا شامل ہیں۔ مذکورہ ٹولی کے قبضے سے 21 موبائل فون، جملہ مالیتی 5 لاکھ روپے بھی برامد کیے گئے۔ مذکورہ ٹولی رچا کنڈا، سائبر آباد کمشنریٹ حدود کے علاوہ ضلع نلگنڈا اور ضلع ناگر کرنول کے پولیس اسٹیشن حدود میں دھوکہ دہی کے معاملات میں درج ہے۔ ایک گروہ کا پردہ فاش کیا ہے۔ اس گروہ کا جو مکھیہ سوتردھار ہے اس کا نام ہے شہنشاہ شریف، یہ سنتوش نگر کا رہنے والا ہے۔ یہاں پہ ڈپلوما کورس کرنے کے بعد امریکہ میں سین ڈیاگو میں کچھ سال اس نے جاب بھی کیا تھا۔ بعد میں آ کے یہ محمد عرفان کمرواڑی کالونی سنتوش نگر اور محمد مناج گلشن اقبال کالونی چندران گٹا، یہ دونوں کو ساتھ لے کے یہ تینوں نے ایک میرا ٹیکنالوجی کھول کے فینکس ٹاور ہفسی گڑا میں وہاں پہ ایک آفس کھولا۔ وہاں پہ ایک 19 سال کے لڑکے کو کام کو رکھا تھا۔ اس لڑکے کو بھی ان لوگوں نے کہا، یہ شریف نے اس لڑکے کو ٹریپ کر لیا اور بعد میں اس کو کئی جگہ لے کے جا کے اس کے اوپر ریپ کر کے اس کے پکچرز لے کے بلیک میل کرنا شروع کر دیا۔ اس لڑکی کا کمپلینٹ ہمیں اس کے پتا جی کے ذریعے ناچارم پولیس اسٹیشن میں نمود ہونے کے بعد ہی ہمیں اس گروہ کے بارے میں معلومات ہوئی۔ آج اس گروہ کا ہم نے پردہ فاش کیا ہے تو تقریباً 9 کیسز میں یہ لوگ انوالو ہیں۔
ये लोगों का जो मोडस ऑपरेंडी है, खासकर मोबाइल शॉप। चारबिना पुलिस ने जहन मुंतशिर करते हुए तलाई जेवर उड़ाने वाली एक खातून को गिरफ्तार किया और उसके कब्जे से 1,20,000 रुपए मालियती तलाई जेवर बरामद किए गए। एसीपी चारबिना डिवीजन बी अंजैया के मुताबिक 26 साल आयशा सिद्दीका उर्फ श्रावंती साकिन सईदाबाद कॉलोनी को हिरासत में लिया गया। मुलजिमा श्रावंती ने फरवरी के दूसरे हफ्ते में मिट्टी का शेर चार कमान के करीब वाक़ एक ज्वेलरी शोरूम में जहन मुंतशिर करते हुए 40.5 ग्राम तलाई जेवर उड़ा लिए थे। पुलिस ने मुलजिमा की गिरफ्तारी के बाद मसरूखा तलाई जेवर भी बरामद कर लिया। सीआईडी की जानिब से एनसेट पेपर 2 के अफशा के सिलसिले में तहकीकात जारी हैं और इस स्कैम में मुलविस 80 से ज्यादा मुलजमीन को गिरफ्तार करते हुए पूछताछ भी की गई है। तमाम भारतीय जनता पार्टी की स्टूडेंट विंग एबीवीपी की जानिब से इस केस में मुलविस खातियों के खिलाफ सख्त कार्रवाई का मुतालबा करते हुए मुख्तलिफ मकामात पर एहतजाज किया जा रहा है। इसी तर्ज पर माधोपुर में वाक़ श्री चैतन्या ग्रुप की मेन ब्रांच के रूबरू एबीवीपी कारकुनों ने एहतजाजी धरना मुनज़िम किया और कादियों के खिलाफ सख्त कार्रवाई का मुतालबा किया। रैनबाजार पुलिस ने दूध के ताजिर को धमकाने और रकम का मुतालबा करने वाले कांग्रेस के सीनियर कायद रामकृष्ण गौड़ को गिरफ्तार कर लिया। तफसीलात के मुताबिक रामकृष्ण गौड़ ने दूध के ताजिर मल्लिकार्जुन यादव को धमका कर रकम देने का मुतालबा किया था, जिस पर मल्लिकार्जुन ने रैनबाजार पुलिस स्टेशन में शिकायत दर्ज करवाई थी। पुलिस ने इस सिलसिले में एक केस दर्ज किया और रामकृष्ण गौड़ को गिरफ्तार कर लिया गया। इस सिलसिले में पुलिस की जानिब से मजीद तहकीकात जारी है। कल रैनबाजार पुलिस लिमिट्स के ब्राह्मणवाड़ी कल रेन बाजार पुलिस स्टेशन लिमिट्स में ब्राह्मणवाड़ी में रहने वाले सत्यया मिल्क सेंटर के प्रोपरेटर मल्लिकार्जुन यादव ने कंप्लेंट किया था कि उन्हीं के उनके ही घर के करीब में उनके शॉप के करीब में रहने वाले रामकृष्ण गौड़ अलियास गुड़ी कृष्णा नाम के आदमी ने इनको अटेम्प्ट एक्सटॉर्शन कर रहे हैं, डिफेम करते हुए और जान की धमकी दे के पैसे वसूल करने की धमकी दिए थे और इस सिलसिले में कंप्लेंट किया था। 385 फाइनार्सिस केस में गरास है इनकी जो बात कर रहे हैं जो वॉइस रिकॉर्ड भी है। ये केस में आज गुड़ी कृष्णा को अरेस्ट करके जुडिशियल रिमांड के लिए मजिस्ट्रेट के पास प्रोड्यूस के लिए भेजा है। देखते हैं बात की खबरें। दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक और मुल्क की दीगर रियासतों से आने वाली अहम शख्सियात और सियासी कायदीन हैदराबाद में वाक़ तारीखी इमारतों का मुशाहिदा करते हैं। इस सिलसिले के तहत रियासत ओडिशा के वजीर बराए कॉमर्स और ट्रांसपोर्ट डॉक्टर एन चरण साहू ने अपने मुख्तसर दौरे हैदराबाद के दौरान कुतुब शाही दौर की तारीखी इमारत किले गोलकुंडा का मुशाहिदा किया। इस मौके पर उनके हमराह हुकूमत उड़ीसा के अहदेदारान भी मौजूद थे। तारीखी इमारत के मुशाहदे के बाद उन्होंने इस इमारत की फन तामीर की सताइश भी की। स्वामी परिपूर्णानंदा को शहर बदर करने के खिलाफ दरिया तेलंगाना के चंद्रशेखर राव से नुमाइंदगी करने जा रहे बीजेपी अराकीन असम्बली को पुलिस ने हिरासत में ले लिया। बीजेपी अराकीन असम्बली प्रगति भवन जा रहे थे लेकिन पुलिस ने किशन रेड्डी को बशीरबाग चौराहे पर हिरासत में लिया, जबकि रिटर्न असम्बली राजा सिंह को उनके घर पर, रामचंद्र रेड्डी को उनके मकान पर नजरबंद किया गया। पुलिस ने प्रगति भवन जाने वाली रास्तों पर भी माकूल बंदोबस्त किया था, जिसकी बिना बीजेपी अराकीन असम्बली का प्रोग्राम नाकाम हो गया। पुलिस ने बीजेपी के रियासती सदर रुकन असम्बली डॉक्टर लक्ष्मण को ओल्ड एमएलए क्वार्टर्स में हिरासत में लिया और रामगोपाल पेट पुलिस स्टेशन मुंतकिल किया गया। इस सिलसिले में श्री दुर्गा देवी सेवा समिति के जेर एहतमाम अत्तापुर रामबंग अलायम से मेन रोड तक खामोश रैली भी मुनजिम की गई। इस सिलसिले के तहत विश्व हिंदू परिषद की जानिब से 18 जुलाई 4 शुम्बे को 11:30 बजे दिन विजय श्री भवन कोठी में सहाफती कॉन्फ्रेंस का भी अहतमाम किया जा रहा है, जिसमें
वीएचपी के रियासती सदर रामा राजू और कारगुजार सदर सुरेंद्र रेड्डी खिताब करेंगे। जिस्मानी फिटनेस को बरकरार रखने के सिलसिले में शऊर बेदार करने की गरज से और मुल्क में सड़क हादसात के तदारुक के सिलसिले में शऊर पैदा करने के सिलसिले में नई दिल्ली के 60 साल रिटायर्ड सहाफी शरद शर्मा अपनी बाइक पर मुल्क की 29 रियासतों और 4 मरकजी जिला इंतजाम इलाकों के अलावा भूटान का दौरा कर रहे हैं। 18 मार्च 2018 को उन्होंने अपना सफर बाइक पर दिल्ली से शुरू किया था और ताहाल 18 रियासतों का अहाता करते हुए हैदराबाद तेलंगाना पहुंचे हैं। अपनी शौर बेदारी मुहिम के सिलसिले में उन्होंने बशीरबाग प्रेस क्लब में मीडिया को तफसीलात बताएं और उन्होंने नौजवानों से अपील की कि ट्रैफिक कवायद की पासदारी करें ताकि सड़क हादसात में कमी लाई जा सके। इस मौके पर TOWU के जिम्मेदारान भी मौजूद थे। The ladder of my life, I see around cities. I spent all my working life in the cities. I have seen our country used to be a very fit and healthy country. It has suddenly shot to limelight for being the diabetic capital of the world. And now I am told that in another 3 to 4 years, we are going to be the capital of the cholesterol world also. तेलंगाना तेलुगुदेशम कायद आर चंद्रशेखर ने तेलंगाना हुकूमत और गुजरात तेलंगाना के चंद्रशेखर राव पर सख्त तनकीद की है। उन्होंने कहा कि TRS के 4 साल दौर इख्तदार में सैकड़ों असातिज़ा की जायदादें मखलुआ होने के बावजूद एक भी टीचर का तकर्रुर अमल में नहीं लाया गया। उन्होंने बताया कि वज़ीर आला और हरीश राव के ज़िले में 22 ऐसे स्कूल्स हैं जहाँ एक भी टीचर मौजूद नहीं है। उन्होंने फौरी तौर पर साजिशा के तकरारात अमल में लाने का मुतालबा किया। तेलंगाना तेलुगुदेशम कायद आर चंद्रशेखर ने मीडिया से बात करते हुए तेलंगाना हुकूमत और वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव पर सख्त तनकीद की। उन्होंने बताया कि TRS के 4 साल दौर इख्तदार में सैकड़ों असातिज़ा की जायदाद मखलुआ होने के बावजूद एक भी टीचर का तकर्रुर अमल में नहीं लाया गया, जबकि सिर्फ ये तयखुन दिया जा रहा है कि रियासत में तबादलों का अमल जारी है। आर चंद्रशेखर ने बताया कि वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव और रियासती वज़ीर हरीश राव के ज़िले में 22 ऐसे स्कूल्स हैं जहां पर सिर्फ एक टीचर स्कूल चला रहा है। उन्होंने बताया कि नई रियासत तेलंगाना की तशकील के बाद से रियासत भर में 10 लाख बच्चे तालीम तर्क कर चुके हैं, जिन्हें दोबारा स्कूलों में दाखिला दिलवाने के लिए कोई इकदाम भी नहीं किए गए। उन्होंने हुकूमत से इस बात का मुतालबा किया कि फौरी तौर पर असातिज़ा के तकर्रात अमल में लाए। सीनियर कांग्रेस कायद हनुमंत राव ने पुलिस की जानिब से स्वामी परिपूर्णानंदा को शहर बदर करने और बीजेपी रुकन असेंबली की जानिब से उसके खिलाफ वज़ीर-ए-आला से नुमाइंदगी करने के लिए प्रगति भवन जो पहुंचना चाहते थे उन्हें पुलिस में हिरासत में लेने के बाद इसको जमहूरी उसूलों की पामाली करार दिया और उन्हें विधायक तेलंगाना के चंद्रशेखर राव पर इल्ज़ाम आयद किया कि वो महल में बैठकर हुकूमत चला रहे हैं और हर एक के साथ धोखाधड़ी कर रहे हैं। सीनियर कांग्रेस कायद वी हनुमंत राव ने मीडिया से बात करते हुए पुलिस की जानिब से स्वामी नंदा को शहर बदर करने की सख्त मजम्मत की। कांग्रेस कायद ने कहा कि हद तो ये हो गई है कि जब बीजेपी अराकीन असम्बली स्वामी को शहर बदर करने के खिलाफ वज़ीर आला से नुमाइंदगी करने के लिए प्रगति भवन पहुंचना चाहते तो उन्हें पुलिस ने हिरासत में लेते हुए जमहूरी उसूलों को पामाल किया है। उन्होंने वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव पर इल्ज़ाम आयद किया कि वो प्रगति भवन को महल की तरह तामीर करवाते हुए उसी महल में बैठकर हुकूमत चला रहे हैं। हनुमंत राव ने कहा कि कल तक जिस कोदंडा राम को सोना कहा जाता था आज उन्हें भी हिरासत में लिया जा रहा है।
रंगारेड्डी डिस्ट्रिक्ट कांग्रेस कमेटी का इजलास गांधी भवन में मुनक्किद हुआ। इजलास में सीनियर कांग्रेस कायदीन कोंडा रेड्डी, कार्तिक रेड्डी और दिगर भी मौजूद थे। ऐसे इजलास में कांग्रेस कायदीन ने रियासत तेलंगाना के चंद्रशेखर राव पर इल्ज़ाम आयद किया कि उन्होंने इंतखाबी मंशूर में आवाम से जो वादे किए थे उसको रोबमल न लाते हुए आवाम के साथ धोखाधड़ी की है। تلنگانہ حکومت کے چیف سیکرٹری ایس کے جوشی نے گریٹر حیدرآباد میونسپل کارپوریشن کے عہدیداروں کے ساتھ ایک اجلاس کا انعقاد عمل میں لایا۔ اجلاس میں حالیہ بارش کے بعد شہر کی شاہراہوں کی حالت اور ہاریتا ہارم پروگرام کے چوتھے مرحلے کو کامیابی کے ساتھ رب عمل لانے کی ہدایت دی گئی۔ اس کے علاوہ چیف سیکرٹری نے دیگر اہم امور پر بھی تبادلہ خیال کیا۔ ڈائریکٹر جنرل پولیس تلنگانہ مہیندر ریڈی اور دیگر محکمہ جات کے اعلیٰ عہدیداروں نے ڈسٹرکٹ کلیکٹرز کے ساتھ ویڈیو کانفرنسنگ کرتے ہوئے محکمہ جنگلات کی اراضیات اور دیگر مسائل پر کلیکٹرز کو کئی ایک ہدایتیں جاری کیں۔ اس کے علاوہ ریاست میں امن و امان کی برقراری کے علاوہ دیگر مسائل پر بھی کلیکٹرز کے ساتھ بات چیت کی گئی۔ گوپال پورم پولیس نے ایک بین ریاستی آدھی دھوکے باز کو گرفتار کرتے ہوئے اس کے قبضے سے 33.8 گرام وزنی دو گولڈ چین کے علاوہ 25,000 روپے نقد رقم اور ویوو اسمارٹ فون ضبط کر لیا۔ تفصیلات کے مطابق دھوکے باز سارتھک راؤ بابر صرف اختر متوطن جزیرے انڈومان نیکوبار 5-star ہوٹلز میں فیک آئی ڈی کارڈ استعمال کر کے بڑے جیولری شاپ اونرز کو گولڈ کا آرڈر دیتا اور دکان جا کر ملازمین سے بات کرتا اور ان کی توجہ ہٹا کر طلائی زیور اڑا لیا کرتا۔ وہ اے ٹی ایم جانے کا بہانہ کرتے ہوئے غائب ہو جاتا۔ اختر نے لکھنؤ، کولکتہ، دہلی، ممبئی اور حیدرآباد میں بھی تاجرین کو دھوکہ دیا ہے۔ گوپال پورم پولیس نے اسے مجسٹریٹ کے روبرو پیش کیا۔ ریسیپی نارتھ زون بی سومتی نے میڈیا کو اس سلسلے میں مزید تفصیلات سے آگاہ کیا۔ کرائم ٹیم انتا گوڑا دینی انٹرسٹیٹ افنڈر نے لیب چیڑم والا اسپیشلی مانا کی دی ٹوریزم ٹائم کونتا فیسٹیول ٹائم کابٹی منچی آفنسز پریونٹ چیڑان کی چانس ہوندی ఈ రకంగా ఇతన్ని అప్రెయిన్ చేయడం ద్వారా మనకి ఇతను ఇంటర్స్టేట్ అఫెండర్ అని తెలియడం, తర్వాత ఇంటాక్ట్గా రికవరీ జరగడం, బేసిక్గా ప్రాపర్టీ అంతా కూడా ఇతని దగ్గర ఇతను తీసుకున్న సొమ్ము డబ్బు ఏదైతే ఉందో 1 లక్ష రూపాయల వరకు నగలు, తర్వాత డబ్బు, ఈరోజు ఒక వివో స్మార్ట్ ఫోన్, 25,000 క్యాష్, ఒక 15 గ్రాముల బంగారం, ఇది 100% రికవరీతో ఈ అఫెండర్ని పట్టుకోవడం నిజంగా కూడా ఇట్ ఈస్ ఎ గుడ్ వర్క్. అండ్ పత్రికా ముఖంగా, మీడియా ముఖంగా మాకు హోటల్స్ యాజమాన్యాలకు మా సూచనలు ఏమిటంటే, మీరు ప్రాపర్ ఆధార్ కార్డు అడగాలి, అడిగినప్పుడు ప్రాపర్ ఆధార్ కార్డు అడగాలి, దాంట్లో ఉన్న ఫోటో, తర్వాత వచ్చినాకని ఫోటో టాలీ అయిందా లేదా చూసుకోవాలి, తర్వాత ఖచ్చితంగా ప్రొఫెషన్ ఇతను నేవీ ఆఫీసర్ అని ఇంట్రడ్యూస్ చేసుకున్నప్పుడు ఆ నేవీకి సంబంధించిన ఐడి కార్డు అడగడం జరగాలి. సపోజ్ ఫలానా వాళ్ళు నేను సాఫ్ట్వేర్ ఎంప్లాయీ లేకపోతే నేను స్టూడెంట్ అన్నప్పుడు ఏ కాలేజ్లో స్టూడెంటో ఆ కాలేజ్ యొక్క ఐడి కార్డు కలెక్ట్ చేసుకోవాలి, పనిచేసే యొక్క ఐడి కార్డు ఖచ్చితంగా కలెక్ట్ చేసుకోవాలి, రెండు. అండ్ మూడవది, ఇట్లాంటి అఫెండర్స్ అందరు కూడా అంటే స్టార్ హోటల్లో యాక్సెస్ ఎంత ఈజీ అని మనకు తెలియచెప్పడం కూడా మా ఉద్దేశం ఒకటి. అంటే ఈరోజు ఇతను చీటింగ్ గురించి వెళ్ళాడు, రేపొద్దున ఇంకే అఫెన్స్ చేయడానికి కూడా స్టార్ హోటల్కి ఎంటర్ కావడం అంత కష్టమేం కాదు. అది కూడా పెద్ద పెద్ద నగరాల్లో చేశాడు అఫెన్సెస్, ఏమి చిన్న నగరాల్లో ఎక్కడా చేయలేదు. ఈ డిడిట్ ఇన్ ముంబై, ఢిల్లీ, లక్నో, బెంగళూరు, చెన్నై అండ్ హైదరాబాద్. దిస్ ఇట్ సెల్ఫ్ షోస్ దట్ సెక్యూరిటీ కన్సర్న్స్, సెక్యూరిటీ బీఫ్ అప్ ఇన్ ద హోటల్స్ హ్యాస్ టు బి ఇంప్రూవ్డ్. ఒక కెమెరాలు పెట్టుకుంటేనే సెక్యూరిటీ కాదు, మనం ప్రాపర్ ఐడి కార్డ్స్ కలెక్ట్ చేసుకోవడం, పర్సన్ యొక్క డీటెయిల్స్ ప్రాపర్గా కలెక్ట్ చేసుకుంటే. رکن پارلیمان حیدرآباد بیرسٹر اسد الدین اویسی کے ہاتھوں بلدی ڈویژن مہدی پٹم میں 21 کروڑ 73 لاکھ روپے لاگتی ترقیاتی کاموں کا افتتاح۔
फसलानसर में पुलिस आउटपोस्ट का किया गया इफ्तिताह। रियासती वजीर के टी रामाराव की नई दिल्ली में मरकजी वजीर टेक्सटाइल स्मृति ईरानी से मुलाकात, मुख्तलिफ उमूर पर की गई नुमाइंदगी। तेलंगाना हुकूमत सहाफियों से किए गए अपने वादों को पूरा करे, TUWJ ने हुकूमत से किया मुतालिबा। ऑनलाइन मोबाइल बैंकिंग के जरिए मोबाइल शॉप ओनर्स को धोखा देने वाली 3 रुकनी टोली गिरफ्तार, SOT मलकाजगिरी जोन और नाचाराम पुलिस ने की मुश्तरका कार्रवाई। जहन मुंतशिर करते हुए ज्वेलरी शॉप से तिलाई जेवर उड़ा लेने वाली खातून गिरफ्तार, 40 ग्राम से जायद तिलाई जेवरात किया गया बरामद। वैसे के साथ रूबरू न्यूज यहीं अख्ताम पजीर होती है। रियासती कौमी और बैलकामी खबरों के लिए देखते रहिए रूबरू न्यूज। हम इस उम्मीद के साथ आपसे इजाजत लेंगे कि आपका आने वाला दिन अच्छा होगा। अस्सलामु अलैकुम।